किसान और तोता सारा गन्ने का जूस पी जाते हैं। फिर किसान तोता को मारता है। तोता डर के मारे एक पपीता का पेड़ लगाता है और बहुत सारा पानी डालता है। अब पेड़ बड़ा हो जाता है और फिर तोता पेड़ से पपीता तोड़कर ट्रैक्टर में भर कर ले आता है। किसान सारे पपीता खाता है, फिर भी पेट नहीं भरता तो तोता किसान को उठाकर एक आम के बगीचे में पटक देता है। किसान मजे आम खाता है और तोता रोने लगता है। वाले कमेंट करेंगे और इंडिया को सपोर्ट करने वाले लाइक सब्सक्राइब करेंगे। देखते हैं किसमें है कितना दम।